दोस्तों, ये जो आपको काशी की तरह जो दिख रहा है, दिखने में तो सचमुच में काशी है, लेकिन ये बहुत ही सुंदर जड़ी बूटी है दोस्तों। अगर चाय बनाते समय इसको चाय में डालकर उबाल दिया जाए और उसको पिया जाए तो सचमुच में यह कमाल की संजीवनी है दोस्तों। सर्दी, खांसी, बुखार या जोड़ों में कितना भी दर्द हो, ये बहुत काम आने वाला है दोस्तों। ये एक प्रकार की काशी की प्रजाति का है दोस्तों। आप देख सकते हैं इनको। सर्दी या खांसी के लिए और बुखार के लिए बहुत ही ज़बरदस्त दवा है दोस्तों। कभी एक बार आप यूज करके देखिए दोस्तों। ये अचूक बुखार की अचूक दवा है।